छोटे बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर जायफल बहुत फायदा करता है। अगर आपका बच्चा 6 मंथ से छोटा है तो आप 1 चम्मच गुनगुने पानी में जायफल घिसकर बच्चे के माथे पर लगा दीजिए। और अगर आपका बच्चा 6 मंथ से बड़ा है तो गुनगुने पानी में जायफल का पेस्ट बनाकर ऑलमोस्ट 1 चुटकी पेस्ट बच्चे को खिला दीजिए। इससे आप देखेंगे कि बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी में बहुत आराम मिलता है। आप अपने बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी में क्या देते हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं।